बात करते हैं कफ में क्या ट्रीटमेंट दी जाती है उस बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पेशेंट को पूछना चाहिए कि उसको ड्राई कफ है या वेट कफ है। अगर ड्राई कफ होगा तो हम लोग सिरप एस्कोरिल डी एडवाइस कर सकते हैं, जिसका कंपोजिशन है फिनाइल एफ्रिन, क्लोरफेनारामाइन और डेक्स्ट्रोमिथार्फन। अगर वेट कफ है तो हम लोग सिरप एस्कोरिल एल एडवाइस कर सकते हैं, जिसका कंपोजिशन है लिवोसाल ब्यूटामोल, एम्ब्रोक्सिल और गॉनफेनासिन। नेक्स्ट है टैबलेट एजिथ्रोमाइसिन, जो 500 mg में आती है। वो दिन में एक बार 5 दिन के लिए दी जाती है। ये एक एंटीबायोटिक है। टैबलेट लिवोसिटैम, जो दिन में एक बार 3 दिन के लिए दी जाती है। लिवोसिटैम का कंपोजिशन है लिवोसिट्रिजिन एंड मोंटेलिकास्ट। ये एक एलर्जी में काम आती है। अगर कफ किसी एलर्जी के कारण हुई है तो कफ कम हो जाएगी। बीटाडिन जो माउथ वॉश है उससे गार्गल करने के लिए दिया जाता है। दिन में 3 से 4 बार गार्गल कर सकते हैं 5 दिन के लिए। जो भी थ्रोट इन्फेक्शन है वो कम हो जाएगा इससे। सॉल्ट वाटर से भी गार्गल कर सकते हैं 3 से 4 बार। करवॉल प्लस कैप्सूल होती है, उससे स्टीम इनहेलेशन लिया जाता है। वो भी बहुत असरदार है। अगर कफ जो है उसके साथ विजिंग है, माने विजिंग साउंड आ रहा है लंग से, जो इंडिकेट करता है कि ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन है, तो हम लोग उसके अंदर नेबुलाइजेशन एडवाइस करते हैं। नेबुलाइजेशन विद डॉयलिन एंड ब्यूडोकॉर्ड या ब्रोंकोडायलेटर्स है ये। या ज़्यादा ही विजिंग साउंड है तो हम लोग सालब्यूटामॉल या ब्यूडोकॉर्ड का इनहेलर भी एडवाइस कर सकते हैं। टैबलेट डेरिफाइलिन 150 mg दिन में एक बार 3 दिन के लिए दी जाती है इस कंडीशन में। अगर ये सब ट्रीटमेंट देने के बाद भी अगर 5 दिन बाद कोई भी रिज़ल्ट ना आए या कफ कम ना हो तो टैबलेट वाइसोलॉन 5 mg दिन में 3 बार 5 दिन के लिए दी जाती है। और एंटीबायोटिक चेंज करके देना चाहिए, क्योंकि इतना जब एंटीबायोटिक हमने चलाई है तो जो बॉडी है वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट हो जाती है, तो जिसकी वजह से एंटीबायोटिक चेंज करके देनी चाहिए। पेशेंट को एडवाइस कीजिए चेस्ट एक्सरे के लिए, सीबीसी के लिए। अगर सीबीसी में यूसिनोफिलिया दिखा रहा है तो इसका मतलब है कि कोई पैरासाइटिक इन्फेक्शन है। तो जिस कंडीशन में हम लोग टैबलेट हेट्राजेन दिन में 3 बार 21 दिन की 21 डेज़ के लिए दे सकते हैं, और उसके साथ टैबलेट वाइसोलॉन दिन में एक बार 10 दिन के लिए दी जाती है। तो यही बेसिक ट्रीटमेंट चलता है कफ में। थैंक यू।